Hello everyone, I welcome all the participants who have joined for today's masterclass session, and the session is on principles for converting distress situations into business opportunities. We have with us Mr. Jagmohan Bhogal. He is a former Navy veteran. As the key speaker for today's session, he has held several senior positions in various government projects as well as in corporate domain. Last few months since this COVID crisis has set upon us have been really very difficult and stressful for all of us, economically, emotionally, as a professional, as an individual, or as a business. All of us have undergone a great deal of stress, and it has become difficult to maintain healthy, constructive emotional balance between work and other aspects of life. Today's session will give you a deep insight on why and how having a winner mindset is important to handle the current situations, and how to come out of this situation as a successful entrepreneur, regaining and growing our businesses. This session will give you new dimension towards regaining confidence to bounce back. It will give you sound in decision-making capabilities, intuitive problem-solving, innovative and creative business ideas, positive attitude towards life, and it will help you getting rid of negative emotions like anger, worry, anxiety, and improve productivity and create quality mindset. So before I invite our key speakers, Mr. Jagmohan Bhogal, I would like to give you a brief introduction of the organizer, Power to SME. So just let me present a small introductory presentation to you. Okay. Power to SME, as you, I must tell you, it was established in year 2012 by the founder and CEO, Mr. R. Narayan. It is a very innovative business model which eliminated the intermediaries in the supply chain of raw material to the manufacturing SMEs. And we procure raw material from the big manufacturer and supply to the small SMEs, thus transferring the price benefit to the SMEs. This is the entire Power to SME ecosystem. We have four major verticals. Power2SME.com, our domain, it aggregates demands from the small manufacturer, SMEs manufacturer, and supply raw material to them. Our vertical FinanceMe, it connects SMEs with the empaneled partner financial institutions, and thus facilitating loan. Working capital loans, and our domain smeshops.com. It's India's biggest B2B e-marketplace for MRO and industrial goods, and our NBFC Biz Funds. It is a very new, contemporary, innovative, provides very innovative credit solutions for raw material procurement financing. The key product Power to SME deals is steel, polymer, paints, yarn, chemicals, and there are several more. The industrial segments where we cater to include auto components, electronics, agricultural tools, engineering, textile, and many more. With response to the market requirements for under COVID crisis, our domain SME shops, it has come up with the entire range of COVID-19 essential products. So both SMEs and corporates can buy, sell, procure these COVID essential products through SME shops in bulk quantities. We are invested companies. Some of the most reputed venture firms in the country have invested in us. Inventors, Kalari, Excel. Nandan Nilekani is one of our strategic investors. We are a World Bank funded company through its financial arm, International Finance Corporation. These are the few awards and accolades that we have won since our inception. And worth mentioning is Forbes India Leadership Award that we won under Outstanding Startup category. This is really a very prestigious one.
This is our social media presence. Any of you can get connected with us through any of these mediums. So this is it. And I would now request our key speaker, Mr. Jagmohan Bogle, to kindly take the session forward. Over to you, sir. Thank you. Thank you very much, Sumer. And thank you very much, everybody, all the participants who have joined in for this webinar. I know it's a working day and evening 4 o'clock. A lot of activity has already started. Businesses are opening up, offices are started to open up, and a lot of other things happening like online schooling, children are busy, markets have started opening up, of course. So in the middle of all these things, taking out time and coming to attend this session on a working day and committing your 1.5 hours for the session itself is a huge commitment that all of you have shown to me and to this program. So from my side, my heartfelt gratitude to all of you for having put in that faith and come to attend this session. From my end, I give you my 100% commitment that at the end of this session, chahe thoda hi ho, 2%, 5%, 10%, 20%, jitna bhi, I assure you that you will go back with a shift in your thought process, with a shift in your thinking process from what you have come in. So ye mera aapse vaada hai, ye mera aapse commitment hai. And I hope that and I seek your blessings that we conduct this session successfully and I am able to deliver what I have come here for. So thank you very much once again. And most of the things have been shared by Zumer, but let me also want to share with you. A few more things about myself. I spent 22 years in the Indian Navy, mostly in the quality domain, quality assurance domain. And after I took VRS from Indian Navy, after 22 years of service, I joined an SME into the avionics sector as a quality head. And we were basically exporting aircraft displays to UK, to US, Canada, to France. So most of the big league companies in defense manufacturing. And thereafter, I joined as a senior director in Quality Council of India, where I had the fortune of working with SMEs to a great extent through two programs. One is LMCS, Lean Manufacturing Competitiveness Scheme, where we made 220 clusters along with NPC. They did about 300 clusters and 220 clusters amounted to about 1600 SMEs where we were providing them competencies and consulting to bring in lean manufacturing into their operations. And thereafter I was picked up. I also was involved in design of a new scheme of Ministry of MSME. That was called the Zero Effect, Zero Defect. I did awareness workshops. I was a part of the pilot project. And thereafter, the project is still in a launching stage. Thereafter, I was picked up by the Ministry of Skill Development and Entrepreneurship as a project director for a new scheme called Pradhan Mantri Yuva Yojana, where I was involved in bringing in entrepreneurship into the formal education system through our colleges and universities. And in 2018, I took a plunge and I thought, okay, let me first become an entrepreneur. And I took upon this task of a transformational mindset transformation coaching. And that's what I'm here in front of you today. You know, you must have attended a lot of training sessions and webinars before this, and you would have realized that, you know, many of them, they tackle on wealth management. Some of them would tackle on the career or job or the business management aspect of it.
Some of them will be tackling the self-image, your life skills. How do I do, you know, meditation? How do I bring in changes in myself or personality development? Some of them will be talking about relationships, communication skills, relationship with the customer, relationship within your own family. And some of them will be about health, you know, whether yoga or the newer Reiki or the newer things. But if you see, all in all these aspects are connected to each other. They are forming a mesh. And you know what happens when we try to juggle with one of them at some point of time, the others get misplaced. So if, let's say, somebody is trying to earn a lot of wealth, and probably he is lost out on health or relationships. Somebody is doing very well in his business or in his career, but not able to create wealth for himself, or losing on health or losing on relationships. Somebody may be having very good relationships, but not doing well in career or business. So, you know, they all are interconnected, and tackling any one of them is not good enough to make a big leap or a big transformation into our life. So if we have to, you know, deal with them, we have to deal with them holistically, you know. So in such a way that when all of them get improved, then the one component where we are focusing, that improves 10 times faster. So if we are able to target on wealth creation, health, relationship, self-image, then when we target improvement in our business or growth in our business, the improvement or the growth in the business will be 10x. All of you must have heard about or seen such people or come across some people where you must have seen that, you know, some people put in very less effort, but their results are tremendous. Bahut chota sa apna effort lagate hain, lekin unke results bahut acche hote hain. On the contrary, wahin pe aapne aise logon ko bhi dekha hoga jo बहुत एफर्ट लगाते हैं, बहुत कोशिश करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, डेडिकेशन से काम करते हैं, लेकिन उनके रिजल्ट उतने अच्छे नहीं हो पाते जितने उनके एफर्ट के हिसाब से होने चाहिए. वहीं आपने कुछ लोगों को ऐसे देखा होगा जो एकेडमिक्स में इतने अच्छे नहीं हैं, जिन्होंने एकेडमिक्स में कुछ खास नहीं किया लेकिन लाइफ में बहुत सक्सेसफुल हो गए. और वहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं जो एकेडमिक्स में बहुत अच्छे हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंसी की है, एमबीए फाइनेंस की है, लेकिन खुद का फाइनेंस उनका बिगड़ा हुआ है और वो बिजनेस में भी कामयाब नहीं हो पा रहे हैं, जॉब में भी कामयाब नहीं हो पा रहे हैं. तो अच्छी एकेडमिक्स वाले लोग जो हैं वो भी लाइफ में कई बार सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं. हमारे ये जो एमडीएच वाले, यू नो, बाबा जी हैं, ये करोल बाग में दिल्ली में टांगा चलाया करते थे जब ये पाकिस्तान से यहाँ पे आए थे 1948 में. 1500 रुपया कहीं महीने में वो कमाते थे और उसमें से बहुत सारा जो है वो टांगे का किराया चला जाता था. और आज उनकी 1500 करोड़ रुपए की कंपनी है. उनकी एकेडमिक बैकग्राउंड क्या है? जीरो. धीरू भाई अंबानी जब इंडस्ट्री में आए तो उनकी एकेडमिक बैकग्राउंड क्या थी? जीरो, कुछ भी नहीं. कुछ लोग आपने ऐसे देखे होंगे, उनसे आप कभी भी बात कीजिए, उनसे कभी भी कुछ पूछे और भाई साहब क्या हाल है, चाहे कितने भी बुरे हाल क्यों ना हो, बाहर 45-46 डिग्री टेम्परेचर है, अति की गर्मी पड़ रही है और आप रिक्शा वाले भाई साहब को पूछो भैया कैसा चल रहा है, वह भाई सर बहुत बढ़िया है, भगवान की कृपा है, सब अच्छा चल रहा है. और वहीं ऐसे भी लोग हैं जिनको आप, जिनके पास सब कुछ है, करियर अच्छा चल रहा है, उनका बिजनेस अच्छा चल रहा है, उनको आप कभी पूछो भाई कैसे चल रहा है तो कई बार उनका जवाब क्या होता है? बस जी ठीक है, यूं ही जैसे चल रहा है, जो भगवान कर रहा है हो रहा है, बस चल रहा है, ये समझिए आप, मतलब खुश नहीं है. तभी आप उनको पूछे भाई साहब मैंने पिछले हफ्ते आपकी फेसबुक पे फोटो देखी थी, आपने नई मर्सिडीज ली है? हाँ जी मैंने कहा ना बस कुछ चल रहा है लाइफ में, हो रहा है कुछ. अरे भाई मर्सिडीज खरीदिए, खुश तो हो. वो कभी खुश होते ही नहीं, उनके उनके चेहरे के ऊपर आप कभी भी खुशी नहीं देखेंगे. कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास भले ही दौलत ज्यादा ना हो लेकिन वो रिच जरूर होते हैं. और कुछ लोग ऐसे हैं वो बहुत काम करते हैं, बहुत कमाई करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, बट दे आर ऑलवेज लैकिंग मनी. पैसा उनके पास, ऐसा नहीं है कि वो पैसा नहीं कमाते, वो पैसा बहुत कमाते हैं लेकिन पैसा टिकता नहीं है, जिसे नॉर्थ में कहते हैं बरकत नहीं है, पैसे की बरकत नहीं है, आता है चला जाता है, आता है चला जाता है.
कुछ लोग आपने ऐसे देखे होंगे कि जो हमेशा किसी भी मौसम में किसी भी कंडीशन में कितना मर्जी ट्रैवल करवा लो उनको कभी कोई बीमारी नहीं होती, वो एकदम हेल्दी रहते हैं। अपने घरों में आप देख लीजिए जहाँ पे 2 बच्चे हैं 3 बच्चे हैं, कोई बच्चा ऐसा है वो बाहर बरसात में खेलेगा भी, चाउमीन भी खाएगा, समोसा भी खाएगा, डोसा भी खाएगा, सब कुछ खाएगा, लेकिन वो बिल्कुल फिट रहता है। और वहीं उसी परिवार में दूसरा एक बच्चा ऐसा होगा हल्का सा मौसम चेंज हुआ नहीं तो उसको जुकाम हो जाता है। तो ऐसे भी लोग हैं जो हमेशा पूरी जिंदगी अपने वो 3 C's, एक 3 C's करके है, उसके चक्कर में घूमते रहते हैं। ये 3 C's क्या है? कफ, कोल्ड एंड कंस्टिपेशन। बस ये 3 चीजों के चक्कर में पूरी उम्र उनकी गुजर जाती है। तो क्या डिफरेंस है ये जो हमारा एक दो कैटेगरीज के लोग हम देख रहे हैं, इन दोनों कैटेगरीज में क्या डिफरेंस है, इन दो लोगों में क्या फर्क है, ये हम आज के इस सेशन में इसका जवाब ढूंढने की, ये सवाल बहुत बार हमको जो है वो परेशान करते रहते हैं, हम पूछते रहते हैं लोगों से, कई बार जवाब मिलते हैं कई बार जवाब नहीं मिल पाते हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि इन सवालों का जो है वो जवाब आज के सेशन में ढूंढने की कोशिश करें। तो क्या सीखेंगे आज हम? आज हम सीखेंगे 3 सीक्रेट्स ऑफ सक्सेसफुल पीपल। जो सक्सेसफुल लोग हैं वो 3 ऐसी कौन सी चीजें अलग करते हैं बाकी लोगों से। तो वो जो कैटेगरी ए वाले हैं, कम एफर्ट लगा के ज्यादा आउटपुट मिल जाती है उनको, एकेडमिक्स अच्छा नहीं है लेकिन सक्सेसफुल हो जाते हैं, हमेशा हेल्दी रहते हैं, हमेशा खुश रहते हैं, तो इस तरह के जो लोग हैं, इस कैटेगरी के जो लोग हैं, इनके क्या 3 सीक्रेट हैं जो ये अपनी लाइफ में अपनाते हैं। और कोशिश करेंगे हम कि एक स्टेज जो फियर की इस समय बनी हुई है, वो फियर से हम फ्रीडम की तरफ मूव करें, जो एक एनालिसिस पैरालिसिस की एक स्टेज इस समय बनी हुई है, वहां से हम निकल करके हम एक्शन की तरफ मूव करें। सो आर यू ऑल रेडी? आर यू ऑल एक्साइटेड टू गो इन फॉर द सेशन? आर यू ऑल रेडी? प्लीज टाइप यस। प्लीज गो टू योर चैट बॉक्स एंड टाइप यस। आई एम गोइंग टू गिव यू लॉट ऑफ असाइनमेंट्स and I'm going to ask you a lot of questions, so please participate, maintain energy in the session, so as you maintain energy you will realize that you are able to learn much much more faster. Please type yes if you are ready. Thank you very much. To yahan pe 4 companies ke logo hain aapke samne, HP, Disney, Microsoft aur FedEx. What is common in these 4 companies? What is commonality in these 4 companies? Is anybody aware? Can you see some commonality? If you can see, you can type out. Can you see any commonality? Okay. All these 4 companies were started during recession. All these 4 companies were started during रिसेशन। और ये जो सिचुएशन है इस समय COVID-19 की या लॉकडाउन की जो सिचुएशन है, जो एक्सपर्ट्स हैं वो बताते हैं कि ये जो सिचुएशन है ये 2007-08 के रिसेशन से भी भारी सिचुएशन है, उससे भी ज्यादा खतरनाक सिचुएशन है। कुछ लोग तो इसको रिसेशन नहीं बल्कि इकोनॉमिक डिप्रेशन बता रहे हैं। तो इसके चलते हुआ क्या है, हमारे आसपास का जो बिजनेस एनवायरमेंट है वो टोटली चेंज हो गया। आप आज से 3 महीने पहले, मैं कभी जब ये प्रेजेंटेशंस लीन की करता था या मैं जेड की प्रेजेंटेशंस दिया करता था अलग अलग इंडस्ट्री एसोसिएशंस के साथ, तो मैं उनको कहता था 10 साल पहले देखिए क्या था और आज देखिए क्या है। 10 साल पहले हमें सुनने में मिलता था कि टेलीविजन जो है वो दीवारों पर टांगे जाएंगे, तो बड़े हैरान होते थे कि इतना बड़ा टेलीविजन है दीवार पर कैसे टांग सकते हैं, और आज वो सच है। लेकिन 10 साल पहले जाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ 4 महीने पहले चले जाइए। जो 4 महीने पहले की जो सिचुएशन थी और जो आज की सिचुएशन है उसमें एक जमीन आसमान का फर्क है। बहुत सारे पैराडाइम्स ऐसे हैं जो हमारी सोच थी, जो हमारी थिंकिंग थी, दैट हैज टोटली गॉन शिफ्टेड। आई कैन शेयर विद यू, 2 years ago आई वॉज लुकिंग फॉर अ ट्यूटर फॉर माई सन फॉर 10th standard, and I went to Google and I did a search, and then I got a number of a lady tutor, and I called her up and I said, ma'am, how will you teach and where is your location and my son has to come from this place? She said, no, he doesn't have to come from anywhere, I do tuitions online. And you know the first thing that came into my mind, online tuition, how can you teach someone online, kaise padhayenge online, this is not possible, bacche ka connection hi nahi banega.
तो आई एक्चुअली यू नो पुश्ड इट असाइड कि नहीं, एंड आई पुट हिम इन एन एकेडमी वेयर द टीचर वाज स्टैंडिंग एंड राइटिंग ऑन द ब्लैक बोर्ड, और उस एकेडमी में मैंने उसको डाला जहां पे वो ट्यूशंस करने जाता था। आज आप देखिए पूरा का पूरा एजुकेशन सिस्टम जो है वो ऑनलाइन एजुकेशन के ऊपर काम कर रहा है। दैट्स अ ह्यूज पैराडाइम शिफ्ट दैट वी आर सीइंग टुडे। ऑनलाइन मार्केटिंग, ऑनलाइन डिलीवरी जो है चीजों की, सब्जी वाले छोटे छोटे जो रेडी वाले हैं उन्होंने अभी होम डिलीवरी देना शुरू कर दिया है। तो कितनी चेंज, सोशल डिस्टेंसिंग की बात कर लीजिए आप या मास्क पहनने की बात कर, तो कितने चेंजेस हमने पिछले 4 महीने में देखे हैं। और अगले 2 या 3 या 4 महीने में जो चेंजेस आने वाले हैं, क्या चेंजेस आने वाले हैं आज हमें पता ही नहीं है। वो चेंजेस इससे अच्छे होने वाले हैं या इससे भी खराब होने वाले हैं हमें कुछ पता नहीं है। सो वी आर स्टेइंग इन एन अनसर्टेन एंड वोलेटाइल एनवायरमेंट। एंड हाउ डू वी टेक केयर ऑफ आवर बिजनेसेस, ऑफ आवर लाइव्स इन दिस काइंड ऑफ एन अनसर्टेन एंड वोलेटाइल एनवायरमेंट? बिकॉज द वे वी हैव बीन वर्किंग सो फार दैट इज नॉट गोइंग टू वर्क एनी लॉन्गर। We need new thinking and we need new behaviors to cater to this changing environment around us. और अगर आपको कुछ नया चाहिए, let's take an example. अगर आपका एक बच्चा आपके पास आके कहे कि पापा मुझे क्रिकेट सीखना है, तो आप क्या कहेंगे? ये है क्रिकेट अकेडमी, आपकी एडमिशन, आप कल से जाइए और जाके क्रिकेट सीखिए। आपकी बेटी कहती है मुझे पियानो सीखना है, आप कहते हैं ये है म्यूजिक एकेडमी की एडमिशन, यहां पे जाना है, यहां पे आप जाइए और पियानो सीखिए। तो अगर हमें न्यू थिंकिंग लानी है, हमें न्यू बिहेवियर्स लाने हैं, तो हमें उसके लिए भी कुछ ना कुछ, कहीं ना कहीं कुछ लर्निंग करनी पड़ेगी। बिकॉज इट्स नॉट द सेम ओल्ड थिंग दैट कैन होल्ड योर हैंड इन द चेंजिंग इन द न्यू एनवायरमेंट। So secret number one, मैंने आपको प्रॉमिस किया 3 secret बताऊंगा। So the first secret of successful people, they believe in growth is equal to learning. You can grow only as much as you know today. तो एक पेड़ होता है जैसे, a tree can grow bigger only if its roots are strong. तो जितनी जड़ जमीन के अंदर है उतना ही पेड़ बड़ा होता है। तो छोटे पौधे होते हैं जैसे पुदीना है, धनिया है, आप उनको यूं 2 उंगली से पकड़ करके उखाड़ सकते हैं, यू कैन टेक देम आउट, ओके। लेकिन एक बड़ा प्लांट है अगर, तो उस बड़े प्लांट को अगर आपको उखाड़ना है तो थोड़ा जोर लगाना पड़ता है। लेकिन अगर कोई एक पेड़ बन गया, एक वृक्ष बन गया, तो उसकी जड़ें और गहरी हो गई और उसको अब निकालना और भी ज्यादा मुश्किल हो जाता है। सो the higher the learning, higher the growth. So this is the first principle that these successful people follow, and they invest in learning the way we invest in our body. We go and buy membership of the gym, whether we go to the gym thereafter or we don't go, that's a different issue, but we take membership of the gym. We go to salon, we go to a beauty parlor, we make our beauty, our body look good. We buy nice clothes, we wear nice clothes. Why? Because we should look good. So we invest in our body. We buy an insurance for our car. We buy our own health insurance. We buy life insurance. So we are investing in our life. But are we investing in our mind? Is that mind growing? Because as long as that mind is not continuously learning, it's not going to grow. So, how many of you have heard about Ramakant Acharekar? Who is Ramakant Acharekar? If you know about him, if you have heard about him, please type out in the chat box, Ramakant Acharekar. Who is Ramakant Acharekar? Yes, Jayanji, thank you very much. Great. He's the coach of Sachin Tendulkar. Is he a better batsman than Sachin Tendulkar? Sachin Tendulkar in Indian cricket is known as God of cricket, right? Is Ramakant Acharekar a better batsman than Sachin? Now, I have not seen him playing, but definitely if he was a better batsman, then he would have been in Indian team in place of Sachin. He's not. That means he's not a better batsman than Sachin. Sachin is a better batsman. But still, Ramakant Acharekar is a coach to Sachin Tendulkar.
if you have seen these Sare Gama Pa and Indian Idol, you know, you must have seen some comments coming from the judges. Sometimes they say, आपकी आवाज बहुत अच्छी है, आप गाते बहुत अच्छा हैं, लेकिन लेकिन आपने सीखा नहीं है, आप किसी से ना सीखिए जा करके और फिर अगले साल आइए, आप डेफिनेटली बहुत दूर जाएंगे. समटाइम्स दे गिव अ कमेंट दैट यू नो, जैसे ही कोई गाना वहां पे आके ऑडिशन में गाता है, द फर्स्ट थिंग द जज सेज इज, आपने जरूर कहीं से सीखा है, आपकी आवाज से पता चल रहा है कि आपने सीखा है, लर्न किया है, सीखा है. सो ये सीखना जो है, एवरी म्यूजिकल पर्सनैलिटी, वेदर इट्स ए आर रहमान, वेदर इट इज अरिजीत सिंह, लता मंगेशकर, मोहम्मद रफी, दे ऑलवेज हैड गुरुज. उनको कभी भी पूछो आपने किससे सीखा है, तो वो नाम बताएंगे, फलाने फलाने से सीखा है. सो दे ऑलवेज हैड कोचेस हु वर टीचिंग देम, बिकॉज यू नीड समवन इन योर लाइफ हु कैन पुट यू ऑन द राइट ट्रैक when you are not, when you are deviating. Now this, that coach can be anybody. It can be your brother, it can be your father, it can be your business partner, it can be some of your colleagues. Somebody on whom you can trust, or somebody with whom you are comfortable sharing your things. So you need to have a coach in your life. So all these big people have coaches. MS Dhoni, Virat Kohli, they have a coach for fielding separately. They have a coach for bowling separately. They have a coach for batting separately. When you go to a gym, why do we enroll for a personal coaching? Because that person is going to give you personal attention and teach you exactly. He may not be as educated as you are, but in his field, he's the specialist. So you need to have coaches in your life. Let's have a look at my coaches that I have. Larry Gilman, he's a director and an actor in Hollywood. Blair Singer, one of the top-notch personality development coaches in US. Zoltan Horatko, he is on the corporate trainer list of Google and Microsoft. Mac Atram, Thaddeus Lawrence, and Mr. Sunil Parekh from Bombay. So, in ye sare mere coaches hain. Aaj bhi main inse seekhta hoon. I invest money in learning from these guys day in and day out, because jis din लर्निंग खत्म उस दिन ग्रोथ खत्म. सो पहला मंत्र ऑफ ग्रोथ इज लर्निंग. सो इफ वी वॉन्ट न्यू रिजल्ट, एज आई सेड, वी नीड न्यू थिंकिंग एंड वी नीड न्यू बिहेवियर्स. एंड इफ वी नीड न्यू थिंकिंग एंड न्यू बिहेवियर्स, देन वी हैव टू गेट इन टू न्यू माइंड सेट. नाउ वॉट इज दिस न्यू माइंड सेट, वॉट इज दिस माइंड सेट थिंग. तो इसके बाद हम ये समझने की कोशिश करेंगे एज टू वॉट इज दिस माइंड सेट थिंग दैट आई एम टॉकिंग अबाउट. सो बिफोर दैट लेट्स वॉच अ स्मॉल वीडियो. दिस इज अ वीडियो क्लिप ऑफ 58 seconds. एंड माई प्रॉमिस टू यू, इन नेक्स्ट 58 seconds योर लाइफ इज गोइंग टू टेक अ टर्न. आई विल नॉट स्पेंड 1.5 hours to make sure that I bring a small change in your life. In next 58 seconds, your thought process about life is going to change. And this video clip, let me just give you a background before I start this clip. It's a clip from Mahabharat. And the situation is that Lord Krishna has gone to Kauravas, Dhritarashtra, saying, asking for a संधि, पीस अकॉर्ड, कि ये महाभारत नहीं होना चाहिए, बिकॉज लॉट ऑफ पीपल, लार्ज नंबर ऑफ पीपल विल डाई. सो बट इट्स यू नो टर्न डाउन बाय दुर्योधन दैट नो नो वी डोंट वांट. देन कृष्णा गोज टू करण एंड ही टेल्स हिम, लुक, वट एवर दुर्योधन इज डूइंग, ही इज डूइंग ऑन योर बैकिंग. इफ यू टेक बैक सपोर्ट फ्रॉम दुर्योधन, ही विल नॉट बी एबल टू गो इन फॉर दिस वॉर. So my request to you is that you take back your backing from Duryodhan. And Karan tells him, ki bhai dekho, jab mera sabse bura waqt chal raha tha, when I was going through tough time, at that time, he was the one who supported me. And at this point of time, how can I pull back my support from him? And the answer that Krishna gives is in this 58 seconds clip. And this 58 second clip is going to turn around your thought process. So watch very, very carefully. Listen to each and every word very, very carefully.
मनुष्य के निर्णयों का परिणाम है अंगराज। एक ही निर्णय मनुष्य का भविष्य बदल सकता, समग्र भविष्य की दिशा बदल सकता, किंतु निर्णय तो मनुष्य के विचार से जन्म। हम जिस प्रकार के विचारों का अभ्यास करते आए हैं, okay, let's repeat it once again. I think some people are saying that it's not playing properly. Doesn't matter. So what I'm going to do is I'm going to play this clip once again, because it's very, very important clip. And to understand this is the key of this entire webinar. So once again, listen to it very carefully. I'm going to play this again. Okay, could you hear the audio? Okay, let me just. Some issue here. आगे मनुष्य के निर्णयों का परिणाम है अंगराज। मनुष्य का भविष्य बदल सकता है, समग्र भविष्य की दिशा बदल सकता है, किंतु निर्णय तो मनुष्य के विचारों से जन्म लेते हैं ना, और अपने विचारों में परिवर्तन कर पाना बहुत कठिन। जीवन भर हम जिस प्रकार के विचारों का अभ्यास करते आए हैं, उसी प्रकार के विचार करता है मनुष्य। और जब विचारों में परिवर्तन नहीं आता, तो उसी प्रकार के निर्णय लेता है। अंततः भाग्य में परिवर्तन नहीं हो पाता। I'm not
So was it audible now? This time it was audible? Okay. Okay. Okay, anyways, I'm going to explain this whole thing in a slide, don't worry. In my next slide, I'm going to explain the entire audio. So what it says is, you know, destiny is created by the decisions of a person. Now, bhagya. The first thing it says is, apne bhagya ka nirman manushya karta hai apne nirnayon se. Now, destiny. Many of us think ki jo humare bhagya mein likha hai, wo to hona hi hai. Corona to sabke bhagya mein likha tha, ab to aa gaya, lockdown to ho gaya, ab to jo hai, bas iske saath hi chalna hai sab kuch. Now, let us try to find out ki ye jo bhagya ki hum baat karte hain, wo is क्लिप में उसको कैसे डिस्क्राइब किया गया है. हाउ दैट होल थिंग हैज बीन डिस्क्राइब्ड इन दिस क्लिपिंग. सो द डेस्टिनी, लेट्स से इफ आई गिव यू अ पेन, अ मैजिक पेन, आई गिव दैट पेन इनटू दिस योर हैंड एंड आई टेल यू दैट यू कैन राइट थ्री थिंग्स दैट यू वांट इन योर लाइफ. आपको अपने डेस्टिनी में कोई भी तीन चीजें आप लिख सकते हैं जो चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में आपको मिल जाए या आपके पास हो. So close your eyes, all of you, please close your eyes for a second. Close your eyes. Take a long breath in and exhale. And try to imagine three things that you will write with this pen. What are those three things that you are going to write with this magical pen? Because whatever you are going to write with this pen is going to become your destiny. What are those three things? Just think about it. You don't have to write actually. Just think about it. What are those three things? So I'm sure all of you must have imagined. What do you want? Sukh, Smriddhi, Sehat, whatever. So if somebody can get this power to write your own destiny, I think the first thing that person would like to say is that I want to be successful. Successful. Successful in what areas, in which field? First thing, you would like to be successful in health. You would like to have good, nice, you know, comfortable health throughout your life. Agree? You would like to have sufficient wealth to live a comfortable life, that you get safety, security, and you have all the comforts. So that much wealth you would require. Yes. You would require to have good relationships. You would like to have nice, healthy, fulfilling relationships within your family, with your friends, with your social circle. And you would also like to have a good self-image. Apne bare mein apne vichar. How, what do I think about myself? What am I? So am I ashamed of seeing into the mirror in the morning? क्या मैं अपने अपने चेहरे को सुबह शीशे में देख करके मुझे दुख होता है, परेशानी होती है या खुशी होती है? और आई फील गुड दैट यस, ओके, आई हैव डन समथिंग ग्रेट यस्टरडे. तो आपके अपने बारे में आपके विचार क्या है, सेल्फ इमेज. तो ये चार चीजें ऐसी हैं और बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, बट मैंने ये रिसर्च किया है कि अगर हम इन चार कैटेगरीज में देखें तो सारी चीजों को हम कहीं ना कहीं फिट कर पाएंगे. तो ये चार ऐसी चीजें हैं जिसमें हमें सक्सेसफुल होना है. और ये सक्सेसफुल होने के लिए क्या चाहिए, कैसे है, ये डेस्टिनी कैसे बनती है, जो क्लिप में बताया गया. डेस्टिनी इज मेड बाय योर डिसीजंस, द डिसीजंस दैट वी टेक एवरी डे, एवरी मोमेंट, एवरी सेकेंड वी आर टेकिंग डिसीजंस, कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली. कुछ हम जानबूझ के लेते हैं और कुछ ना चाहते हुए हो जाते हैं हमसे डिसीजन. तो दीज डिसीजंस वी टेक एवरी सेकेंड, दीज डिसीजंस आर व्हाट क्रिएट आवर डेस्टिनी.
And how do we take these decisions? These decisions are driven by our thoughts. जो विचार हमारे मन में चलते हैं, उन विचारों के चलते हम decisions लेते हैं. तो अगर हमारे मन में, let's say, किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में कोई गलत बात चल रही है, इसने मेरे साथ धोखा किया, इसने मुझे परेशान किया, इसने मुझे दुखी किया, ये वो एंड ऑल दैट, एंड सडनली somebody comes and gives us a news कि भाई वो भाई वहां पे है, वो आपको बुला रहा है. तो द फर्स्ट थिंग दैट वी विल डू इज नो, व्हाई शुड आई गो, व्हाई शुड ही कॉल मी, व्हाई, बिकॉज ऑफ द थॉट्स दैट हैव बीन गोइंग ऑन अबाउट दिस रिलेशनशिप. सो आवर डिसीजंस आर ड्रिवन बाय आवर थॉट्स. एंड हाउ डू वी थिंक, हाउ डू वी थिंक, यू नो, एवरी डे 60,000 to 90,000 थॉट्स क्रॉस आवर माइंड. 60,000 to 90,000. Many of them, whenever I ask in workshops, people say majority of them are negative thoughts. Okay, they may be negative, they may be positive, but 60 to 90 thoughts. Sometimes we don't even know what we are thinking about. So we don't have any control. These thoughts are coming and going, coming and going. So if I ask you to sit down in the evening and just recollect as to what all did you think in the day, you will not be able to recollect, because they just come and go, come and go, come and go at a very fast speed. So we don't have any control over them, but our decisions are controlled by these thoughts. And where do these thoughts come from? Ye thoughts jo hamare mind mein chalte hain, ye kahan se aate hain? Ye aate hain hamare mindset se ya hamare belief system se. Wo belief system jo kahin pe stored hai hamare andar, हमारे माइंड के अंदर, उस बिलीफ सिस्टम से. और ये बिलीफ सिस्टम कितनी तरह के हैं? चार तरह के: हेल्थ बिलीफ, सेल्फ इमेज बिलीफ, रिलेशनशिप बिलीफ एंड वेल्थ बिलीफ. तो जिन लोगों का वेल्थ के प्रति बिलीफ ही खराब है, बिलीफ ही ठीक नहीं है, तो उनके पास वेल्थ कहां से आएगी? मेनी टाइम्स आई आस्क पीपल, ओके, यू टेल मी व्हाट ऑल थिंग्स हैव यू हर्ड अबाउट मनी एंड व्हाट ऑल थिंग्स हैव यू हर्ड अबाउट रिच पीपल इन योर लाइफ. जब आप बच्चे थे और वेन यू वर ग्रोइंग अप और वेन यू वर स्टडिंग, वॉट आर द थिंग्स दैट यू हैव हर्ड अबाउट वेल्थ? एंड बहुत पढ़े लिखे लोग, अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग ये कहते हैं कि पैसा जिंदगी में सब कुछ नहीं है. पैसा इज, मनी इज नॉट एवरीथिंग इन लाइफ. शांति होनी चाहिए. इज मनी नॉट एवरीथिंग इन लाइफ? Money may not be everything in life, but it's not that money is not required. Agar relationships aapke acche hain, to supposing aapko ek call aaya ki bhai sahab aapke credit card ka bill due hai, ek kal last date hai, aap iska bill bhar dijiye. Aur aap un bhai sahab ko aage se phone pe zara boliye, to dekhiye bhai sahab, main to sabke sath bahut acche relationship rakhta hu, bahut acha insaan hu, hain, main aapko ek jadoo ki jappi deta hu, mera bill maaf kar dijiye. To paise ke bina life chalti hai? Paise ke bina business chalta hai? Nahi. So wealth, money may not be everything, but money is something, money is required. Excess of everything is bad, but wealth is required. But aap wealth ke प्रति आप देखो तो लोग कहते हैं, ये दुकानों के ऊपर जगह जगह लिखा होता है, पैसा प्यार की कैंची है, पैसा प्यार की कैंची है. तो जिसका बिलीफ सिस्टम ये है दैट मनी इज नॉट इंपॉर्टेंट, मनी इज नॉट एवरीथिंग इन लाइफ. सो इफ आई टेल यू, इफ आई मीट यू एंड आई से यार ओके, यू आर अ गुड फ्रेंड, बट यू आर नॉट सो इंपॉर्टेंट इन माई लाइफ, नेक्स्ट टाइम विल यू इवन कम टू माई हाउस? यू विल नॉट. तो अगर आप मनी को ये कह रहे हैं कि मनी इज नॉट इंपॉर्टेंट, for me, I don't work for money. Money is not very important. If you are telling this, will money come to you ever? Money will not come. That's why people say, paisa aata hai, chala jata hai, aata hai, chala jata hai. Because mindset ye hai ki paisa fasad ki jad hai, paisa pyar ki kenchi hai, money is not everything in life. So these are our mindsets, jisko hum hindi mein dharanaye ya manyataye kehte hain. Aur ye manyataye kahin na kahin school mein, bachpan mein, logon ki baatein sunte hue, जब हम बड़े हुए तो वो दिमाग में कहीं बैठ जाती हैं. ये मान्यताएं चारों तरीकों की हो सकती हैं, हेल्थ के बारे में हो सकती हैं, सेल्फ इमेज के बारे में हो सकती हैं, रिलेशनशिप के बारे में हो सकती हैं, वेल्थ के बारे में भी हो सकती हैं. हेल्थ के बारे में आपको एक एग्जांपल दूं मैं. हमारे यहाँ पे जैसे ही थोड़ा सा सर्दी होने लगती है, हम बच्चों को कहते हैं आइसक्रीम मत खाओ, गला खराब हो जाएगा, सर्दियां आ गई है.
आप कभी अमेरिका जाइए, यूरोप में जाइए, वहां पे 0 degree टेम्परेचर पे बाहर स्नोफॉल हो रही होती है और बच्चे आइसक्रीम खा रहे होते, उनके गले नहीं खराब होते। तो हमारे गले क्यों खराब हो जाते हैं? क्यों? क्योंकि एक बचपन से यह सुना हुआ है कि आइसक्रीम खाने से गला खराब होता है। तो जैसे ही आइसक्रीम खाई तो वो माइंडसेट जो है थॉट क्रिएट करता है, डिसीजन क्रिएट करता है, डेस्टिनी क्रिएट कर देता है। सो व्हाट इज आल्सो सेड इन द क्लिपिंग इज कि विचारों को बदलना बहुत कठिन है। क्योंकि हम अपने विचारों को नहीं बदलते तो हम अपने निर्णयों को नहीं बदलते। बिकॉज वी आर नॉट एबल टू चेंज आवर थॉट्स, देयरफॉर वी आर नॉट एबल टू चेंज आवर डिसीजंस। एंड इफ यू डोंट चेंज योर डिसीजंस, योर आउटकम्स, योर रिजल्ट्स will not change, they will remain same. So it's very, very important that in the current scenario, in the changing business environment, if we want to bring in new thinking, if we want in to bring in new behaviors, it is only and only possible if we can bring in new mindset, if we can create new mindsets. And it's possible. I am going to show you in the presentation how it is possible. So, माइंडसेट की हम बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट माइंड। तो माइंडसेट जो है या बिलीफ सिस्टम जो है, ऑब्वियसली इट इज रिलेटेड टू माइंड, या जिसे हिंदी में हम मन कहते हैं। और मन के बारे में जो चीजें हमारे ग्रंथों में या हमारी मान्यताओं में, दो चीजें जो है मैंने सुनी है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। गीता में लिखा है कि मन हमारा सबसे बड़ा मित्र है और सबसे बड़ा शत्रु भी। सो आवर माइंड इज आवर बेस्ट फ्रेंड and is our worst enemy. So if our mind supports us, then we can reach anywhere. We can create anything. But if our mind is not with us, it is not supporting us, if it is ya hamara shatru banke baitha hua hai, to ye hame bilkul gadde mein dhakel sakta hai. To bade bade logon ko aapne dekha hoga, karodon rupaye ki jayadad gawa di logon ne. और वहीं पे ऐसे भी लोग हैं जिनके पास कुछ भी नहीं था और उन्होंने करोड़ों रुपए की जायदाद क्रिएट कर ली, वेल्थ क्रिएट कर ली, बिजनेसेस क्रिएट कर लिए फ्रॉम नथिंग। आई गेव यू एन एग्जांपल जस्ट बिफोर। सो ये जो मन है ना, ये हमारा सबसे अच्छा फ्रेंड है और सबसे बड़ा एनिमी भी है। और दूसरी चीज जो गुरबानी में लिखी है, जो मैंने पढ़ी है, मन जीते जग जीत, मन के जीते जीत है, मन के हारे हार। मन हार गया तो हार ही हार है जिंदगी में, और अगर मन को जीत लिया आपने तो फिर जीत ही जीत है। नथिंग, यू कैन नॉट बी डिफीटेड, यू आर अनस्टॉपेबल, यू आर इनडिफीटेबल। सो माइंड के बारे में बात कर रहे हैं, माइंडसेट के बारे में बात कर रहे हैं, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड व्हाट दिस माइंड इज, व्हाट डज दिस माइंड डू, हाउ इज इट अवर फ्रेंड एंड हाउ इज इट अवर एनिमी। तो ये समझना बहुत जरूरी है। यस और नो, यस और नो, डू यू थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड अबाउट आवर माइंड, व्हाट दिस माइंड इज एंड हाउ इट कैन बी आवर फ्रेंड एंड हाउ इट कैन बी आवर एनिमी? यस, इफ यस प्लीज टाइप यस। थैंक यू। सो लेट्स मूव। सो we have two types of minds, we have many types of minds, but we will focus only on two types of minds here. We will talk about only two types of minds. One is our logical mind, jo logic lagata hai, thinking karta hai, logical thinking karta hai, aur dusra wo mind jahan pe hamara belief system rehta hai ya hamare mindsets rehte hain. To ye do tarah ke mind hain, inke naam kya kya hain? ऊपर वाले का नाम है कॉन्शियस माइंड, या जिसे हम हिंदी में कहते हैं जागृत मन। सो लाइक द नेम इटसेल्फ सजेस्ट, कॉन्शियस और जागृत मींस अवेक या जागा हुआ। एंड द सेकंड माइंड विच इज देयर इज द सब कॉन्शियस माइंड या अर्ध जागृत मन, आधा जागा हुआ, स्टेज बिटवीन अवेकनिंग एंड स्लीपिंग। So these are two types of our minds, and our belief system, our mindset, jiski hum baat kar rahe hain, creation of new mindset, that new mindset resides where? That resides in our subconscious mind, in our ardh jagrit man.
तो अगर हमें माइंडसेट के बारे में समझना है, माइंड के बारे में समझना है, तो अगर बिलीफ सिस्टम के बारे में समझना है और वो बिलीफ सिस्टम सबकॉन्शियस माइंड में है, तो सबकॉन्शियस माइंड के बारे में समझना भी जरूरी हो जाता है. यस और नो? यस और नो? टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द सबकॉन्शियस माइंड वेयर आवर बिलीफ सिस्टम इज रिजाइडिंग, इट बिकम्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एंड हाउ डू वी हैंडल दिस सबकॉन्शियस माइंड? हाउ इज इट इंपॉर्टेंट फॉर अस? सो लेट्स ट्राई एंड अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन दीज टू. So as it is written here, the conscious mind and the subconscious mind, iceberg approach. What is iceberg approach? Iceberg approach is ke iceberg ka 10% is visible above water and 90% is hidden under the water. तो ऊपर हमें जितना नजर आता है उससे 9 times मोर इट इज बिलो द वॉटर. सो इट फॉलोज दैट 10-90 प्रिंसिपल. सो कॉन्शियस माइंड हैज गॉट 10% ऑफ द ओवरऑल पावर. तो जितनी हमारे माइंड की टोटल पावर है, अवर कॉन्शियस माइंड हैज गॉट ओनली 10% ऑफ दैट पावर, वेयर एज द सबकॉन्शियस माइंड हैज 90% पावर. 90% power of the total power, right? And what is the difference? The conscious mind works when we are awake and the subconscious mind works 24 hours. So, jaisa maine pehle bataya ki conscious means jaga hua and subconscious means aadha jaga hua. तो रात को जब हम सो रहे होते हैं तो हमारे हार्ट को कोई मैसेज देता है कि भाई हार्ट बीट होना है, डाइजेशन होनी है, मसल्स ने काम करना है, ब्रीदिंग चलनी है. ये कौन करता है? जब हम सो रहे होते हैं उस समय कॉन्शियस माइंड तो सो गया, हम थिंकिंग नहीं कर सकते, हम सोच नहीं सकते हैं उस समय. तो ये सारे काम कौन करवाता है? ये करवाता है हमारा सबकॉन्शियस माइंड. जो ड्रीम्स हम देखते हैं वो सबकॉन्शियस माइंड से निकल करके आते हैं. कभी कभी ऐसी ऐसी चीजें सपनों में आती हैं जो कभी हमने देखी नहीं होती, या ऐसे लगता है बहुत पहले कभी देखा है. क्यों? क्योंकि वो सबकॉन्शियस माइंड में कहीं दबा हुआ था और वहां से निकल करके सडनली वो ऊपर आ जाता है. तो द कॉन्शियस माइंड वर्क्स ओनली व्हेन वी आर अवेक एंड द सबकॉन्शियस माइंड वर्क्स 24 आवर्स, वेदर वी आर अवेक और वी आर स्लीपिंग, इट इज कंटिन्यूसली वर्किंग. नाउ सीक्रेट नंबर टू फॉर सक्सेसफुल पीपल, दे यूज देयर सबकॉन्शियस माइंड व्हेन दे आर स्लीपिंग. वो दिन भर मेहनत से काम करते हैं, पूरा दिन जी जान से काम करते हैं और रात को सोने से पहले इस सबकॉन्शियस माइंड को, जिसके पास 90% पावर है, 9 times मोर इस माइंड से पावर है जिसको हम यूज कर रहे थे अभी तक, सोने से पहले वो इस माइंड को काम पे लगा देते हैं. तो उन्होंने या तो ये तरीके कहीं से सीखे हैं, किसी कोच से सीखे हैं, किसी ट्रेनर से सीखे हैं, या फिर उनको वैसे ही उनके बड़े बुजुर्गों ने, बाप दादाओं ने सिखा दिए, या उनको कहीं से स्वाभाविक तरह से आ गए, नेचुरली दे हैव लर्नड इट फ्रॉम समवेयर, बट दे हैव लर्नड इट एंड दैट इज व्हाट दे डू. दैट इज व्हाई देयर आउटकम्स आर एक्सपोनेंशियल. व्हाई? बिकॉज जब आप 90% वाले पावर वाले को काम पे लगाओगे तो ऑब्वियसली उसकी आउटकम बहुत मल्टीपल टाइम्स ज्यादा होगी. सो दिस इज देयर सीक्रेट. सो दे यूज देयर सबकॉन्शियस माइंड व्हेन दे आर स्लीपिंग. तो उनकी जो दिक्कतें होती हैं, उनकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं, जो इश्यूज होते हैं, वो अपने सबकॉन्शियस माइंड को दे करके सो जाते हैं और सुबह उठ करके हफ्ते में, महीने में, 10 दिन में, 15 दिन में उनको उनके सॉल्यूशंस मिलने लगते हैं. तो ये एक टेक्निक उनको उनके पास होती है जो जिसका वो इस्तेमाल करते हैं. नाउ द कॉन्शियस माइंड कैन थिंक. सो हम जितना प्लानिंग करना है, जितना सोचने का काम है, ये प्रोजेक्ट का प्लान बनाएंगे, इतने महीने में कंप्लीट करेंगे, ये मशीनरी वहां से खरीदेंगे, ये प्रोडक्शन इतनी बढ़ा देंगे तो हमारा प्रॉफिट बढ़ जाएगा, बैलेंस शीट बनाना, उसको समझना, ये सारा काम जो है ये कॉन्शियस माइंड का है जिसके पास केवल 10% पावर है. और सबकॉन्शियस माइंड जिसके पास 90% पावर है, इट कैन नॉट थिंक, इट डजंट हैव द पावर टू थिंक. सो इफ इट डज नॉट थिंक देन व्हाट डज इट डू? लेट्स सी. हमारी लाइफ के जो गोल हैं वो सेट करता है हमारा कॉन्शियस माइंड. जैसे अगले 3 साल में मैं अपने रेवेन्यू को
100 करोड़ पे ले जाऊंगा, या मैं अपनी प्रोडक्शन को 3 टाइम ज्यादा बढ़ा दूंगा, या मैं अपनी एक नई फैक्ट्री जो है वो शुरू कर लेंगे अगले 5 साल में। तो ये जो गोल सेट कर रहे हैं ये काम है कॉन्शियस माइंड का। लेकिन वो गोल्स को अचीव कौन करवाता है? वो करवाता है आपका सबकॉन्शियस माइंड। लेट अस अंडरस्टैंड दिस विद एन एग्जांपल, बिकॉज लेट्स ट्राई एंड अंडरस्टैंड दिस। या जयंत जी, आपका क्वेश्चन बीच में ही आंसर हो जाएगा, यू विल फाइंड एन आंसर इन द प्रेजेंटेशन। सो इसको समझना बहुत जरूरी है कि ये क्या हो रहा है। सबकॉन्शियस माइंड सोच नहीं सकता, कॉन्शियस माइंड सोचता है, कॉन्शियस माइंड गोल सेट करता है। तो लेट अस टेक एन एग्जांपल, लेट अस से लॉकडाउन खत्म हो गया और आप जहां जहां कहीं भी हैं, आपने अपने अपने शहर में ये डिसाइड किया कि अब लॉकडाउन खत्म हो गया, चलो फैमिली के साथ एक पिकनिक जाके आते हैं। लेट्स गो टू पिकनिक, लेट्स से वी आर इन दिल्ली एंड आई प्लान कि भाई आगरा जाएंगे पिकनिक करने के लिए फैमिली के साथ। सो यू डू ऑल द प्लानिंग, क्या अच्छा ये सामान रख लिया, गाड़ी के पेपर रख लिए, गाड़ी को साफ करवा लिया, बहुत दिन से गाड़ी साफ नहीं हुई है, लॉकडाउन में चली नहीं है, तो उसके टायर वायर में सब हवा भरवा ली, सब कुछ कर लिया और अंदर वो फ्रेग्रेंस छिड़क दिया, अच्छा सा परफ्यूम लगा दिया, टिश्यू बॉक्स रख दिया, खाने के लिए स्नैक्स टॉफीज कुछ कुरकुरे वो सब बच्चों के लिए रख लिए एंड सब कुछ बढ़िया हो गया। गाड़ी को छोड़ के हम चले गए, सो गए। नेक्स्ट डे मॉर्निंग सब लोगों ने अपना अपना सामान उठाया और गाड़ी में सामान रखा, बैठ गए सब लोग, चलो पापा चले। एंड पापा चाबी लगा के गाड़ी स्टार्ट कर रहे, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। गाड़ी स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है? गाड़ी इसलिए स्टार्ट नहीं हो रही है क्योंकि गाड़ी में पापा फ्यूल डलवाना भर गए, भूल गए। तो जो गोल तो हमने सेट किए, हमारी लाइफ के गोल हमने सेट किए, हम 2 साल में ये करेंगे, नई फैक्ट्री लगाएंगे, रेवेन्यू बढ़ाएंगे, आगरा जाएंगे, लेकिन उन गोल्स तक पहुंचाने का जो फ्यूल है वो सबकॉन्शियस माइंड है। तो जब तक वो फ्यूल आपके पास नहीं है आप कहीं नहीं जा सकते। आप गोल सेट कर लीजिए लेकिन अचीव नहीं होते। जिनके होते हैं वो इसलिए होते हैं कि सबकॉन्शियस माइंड उनका फ्रेंड बन चुका है, उनका फ्रेंडली हो गया है, वो उसको कंट्रोल कर पाते हैं, देन यू आर एबल टू अचीव योर गोल्स। सो दिस इज हाउ दीज टू थिंग्स आर रिलेटेड टू ईच अदर। लेट अस टेक अनदर एग्जांपल टू अंडरस्टैंड दिस इवन बेटर। आवर कॉन्शियस माइंड इज लाइक अ गार्डनर। नाउ थिंकिंग का काम है ना, तो थिंकिंग का काम कौन करता है? लेट्स से वी हैव अ लैंड, वी हैव अ पार्क एंड वी हैव अ लैंड, एंड इन दैट लैंड we call somebody and we tell him, okay, you are the gardener, you are appointed as gardener, so you please make this land beautiful. Now gardener applies his mind, he thinks, okay, this is now summer, to summer ke liye ye wale phool lagenge, ye wale phool kharidne ke liye mujhe wahan se beej lane padenge, main aise kyari banaunga, fir winters ke liye main idhar phool lagaunga, red ke beech mein white lagaunga, और मैं इसके बीच में लैंडस्केपिंग करूंगा, यहाँ से मैं पानी के फवारे लगाऊंगा, यहाँ पे मैं इसको अब ये टाइम पे मैं इसको खाद दूंगा, मैन्योर दूंगा, और ये टाइम पे मैंने इसको पेस्टिसाइड देना है, ये टाइम पे मैंने वाटरिंग करनी। सोचने का, प्लानिंग का सारा काम गार्डनर करता है। बट गार्डनर ने एक बार बीज डाल दिया, लेट से उसने एक फूल का बीज डाल दिया, आफ्टर दैट Does the gardener have any control over that growth of that seed? एक बार आपने सीड डाल दिया तो क्या आपको कोई कंट्रोल है कि वो सीड जो है हफ्ते में आए, 10 दिन में आए, 15 दिन में आए, 1 महीने में आए? Do you have any control over it? आए या ना आए? Are we left with any control? We don't have any control. We don't have any control. अब control किसके पास चला गया? कंट्रोल किसके पास चला गया? सीड लगाया हमने, प्लानिंग सारी हमने की कि यहां पे मैं लिली का फूल लगाऊंगा, तो मैंने बीज लगा दिया, प्लानिंग मैंने की, बीज लगाया, लेकिन कंट्रोल किसके पास है? कंट्रोल है अब लैंड के पास। सो ये जो लैंड है ये है हमारा सबकॉन्शियस माइंड। दिस लैंड इज आवर सबकॉन्शियस माइंड। नाउ लैंड हैज गॉट सम ब्यूटिफुल प्रॉपर्टीज। What are those properties? Let's understand. First property. Let's say the gardener goes to the land with 2 seeds.
एक सीड है उसका बहुत खूबसूरत ब्यूटीफुल फ्लावर, और दूसरे हाथ में उसका सीड है एक वीड का, एक कंटीली झाड़ी का, कांटों वाली झाड़ी का। वो दोनों सीड लेकर के लैंड के पास गया, गड्ढा खोदा और दोनों सीड उसने लैंड में डाल दिए। फर्स्ट प्रॉपर्टी ऑफ लैंड, लैंड विल अप्लाई इक्वल एफर्ट टू मेक बोथ ऑफ देम ग्रो। वो जितना शिद्दत से फूल उगाएगी उतनी ही शिद्दत से कांटों वाली झाड़ी भी उगाएगी। कभी डिफरेंशिएट नहीं करेगी, ये फूल है तो इसको मैंने अच्छा उगाना है और ये झाड़ी है तो इसको मैंने नहीं उगाना है। नेवर। वंस द सीड हैज गॉन इन टू द लैंड डज नॉट डिफरेंशिएट एंड द लैंड इज नॉट गोइंग टू टेल द माली टू द गार्डनर। नेवर Never the land is going to tell, bhai, what are you doing? Why are you sowing these wrong seeds? ये कांटे हैं, ये तुम्हारे पैरों में लगेंगे, लोगों के पैर में लगेंगे, ये क्यों बीज रहे हो तुम? क्यों खराब कर रहे हो अपनी जमीन को? इसमें फूल उगाओ। लैंड कभी नहीं बोलती है। तो जो आपने उसमें उगा दिया, लैंड वही आपको दे देती है। Whatever you sow, so shall you reap. जैसा बोओगे वैसा ही पाओगे। तो जो बीज आपने लगाया लैंड ने वही उगा दिया। लैंड आपको कभी ये नहीं कहेगी कि भाई ये वाला बीज क्यों लगा रहे हो। दूसरी प्रॉपर्टी, अगर आपने एक आम का बीज लगाया तो क्या आपको एक ही आम मिलेगा क्या पेड़ के ऊपर? नहीं, सैकड़ों आम मिलेंगे, मल्टीपल टाइम्स। सो वट एवर यू सो द लैंड गिव्स यू मल्टीप्लाइड। अगर आपने गेहूं का एक दाना बोया तो आपका जो गेहूं का जो वो निकलेगा प्लांट उसमें से 15-20 दाने निकलेंगे। अगर आपने कॉर्न का एक दाना बोया तो एक कॉर्न में आपको सैकड़ों दाने मिलेंगे। सो लैंड मल्टीप्लाइज व्हाट यू सो। जो आप बोते हो लैंड आपको उसे मल्टीप्लाई करके देती है। सो इफ यू आर सोइंग सक्सेस, अगर आप सक्सेस का बीज डालोगे तो सक्सेस उगेगी मल्टीप्लाई होकर के। अगर आप हैप्पीनेस का बीज डालोगे तो हैप्पीनेस उगेगी मल्टीप्लाई होकर के। अगर आप वेल्थ का बीज डालोगे तो वेल्थ उगेगी मल्टीप्लाई होकर के। अगर आप सैडनेस का बीज डालोगे तो सैडनेस उगेगी मल्टीप्लाई होकर के, बिकॉज लैंड डज नॉट डिफरेंशिएट। अगर आपने फेलियर का बीज डाला तो फेलियर उगेगा मल्टीप्लाई होकर के। So whatever you sow, so shall you reap. तो ये आज अगर आप अपनी अपनी जिंदगी की क्यारी में देखें, now you have a look at your, you know, land of your life. Look, have a look at the garden of your life. इस बागीचे को देखो, क्या नजर आ रहा है आपको? क्या चारों तरफ फूल ही फूल हैं? अगर सब तरफ फूल हैं तो बहुत अच्छा, अपने आप को शाबाशी दीजिए, वेरी गुड, ये फूल मैंने उगाए, आपने उगाए, आज आपकी लाइफ में फूल ही फूल है। रिलेशनशिप्स के फूल अच्छे हैं, वेल्थ के फूल अच्छे हैं, हेल्थ के फूल अच्छे हैं, सेल्फ इमेज के फूल अच्छे हैं, वेरी गुड, वेरी नाइस, गिव अ पैट ऑन योर बैक। लेकिन अगर बीच बीच में कहीं आपको कांटे भी नजर आ रहे हैं या कांटे ज्यादा नजर आ रहे हैं तो वो किसने उगाए? वो भी आपने ही उगाए, उसकी जिम्मेदारी भी आप ही की है। तो आपके जिंदगी के गार्डन में, आपकी जिंदगी के बागीचे में आपने जो आज तक बोया, जो आज तक आपने सो किया, वो आज आपको नजर आ रहा है। टुडे यू आर सीइंग व्हाट यू हैव सोन इन द पास्ट। लेकिन आज के बाद जो आपको नजर आएगा वो आप आज बीज बो रहे हो, उसके बीज आप आज हाथ में लेके घूम रहे हो और डाल रहे हो जगह जगह पे। तो जो आज बीज लगा रहे हो वो आज से एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद, दो महीने बाद, छह महीने बाद पौधे बन के आपको नजर आएंगे। तो आज आपके पास आज एक सीक्रेट वेपन है और वो ये है कि आप अपना अपना भविष्य देख सकते हैं। कैसे? अपने हाथ में देखिए कौन से बीज हैं, सक्सेस, हैप्पीनेस, वेल्थ, हेल्थ, अच्छी हेल्थ, ये बीज हैं या सैडनेस, फेलियर, फियर, एंगर,
वरी, स्ट्रेस, ये वाले बीज हैं। तो स्ट्रेस का बीज डालोगे तो स्ट्रेस ही उगेगा, वरी का बीज डालोगे तो वरी उगेगी, फियर का बीज डालोगे तो फियर उगेगा। तो आज कौन सा बीज डाल रहे हो इसको इस समय चेक करना बहुत जरूरी है। इफ यू वॉन्ट टू हैव कंट्रोल ओवर योर लाइफ इन फ्यूचर, यू हैव टू चेक वॉट यू आर होल्डिंग इन योर हैंड। सो लेट्स चेक वॉट आर वी होल्डिंग इन आर हैंड, वॉट आर दी सीड्स। जो मैं ये सीड्स और बीज की बात कर रहा हूं, ये क्या है, कौन से हैं ये बीज जो हम डालते हैं, ये सक्सेस के बीज, फेलियर के बीज, हैप्पीनेस के बीज, सौरों के बीज, हेल्थ के बीज, सिकनेस के बीज, ये बीज क्या हैं? तो ये बीज हैं चार तरह के। आई विल टेल यू व्हाट आर दीज सीड्स एंड टुडे यू कैन चेक कि आप अपने हाथ में कौन से बीज लेके घूम रहे हो। और अगर आपको लगे कि ये बीज अच्छे नहीं है तो उनको बदलना कैसे है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो बीज कौन से हैं ये जानना बहुत जरूरी है। ये बीज बोने का मतलब क्या है, व्हाट इज इट दैट वी आर सोइंग इन आवर लाइफ ऑन आवर लैंड। फर्स्ट थिंग, थॉट्स जो हमारे माइंड में कंटिन्यूसली चलते हैं, जो चीज हमारे माइंड में चल रही है लगातार, किस तरह के थॉट्स, वो थॉट्स हमारे बीज हैं। तो अगर आप हर समय माइंड में वरी लेके घूम रहे हो, टेंशन लेके घूम रहे हो, स्ट्रेस लेके घूम रहे हो, एंगर लेके घूम रहे हो, तो उसके थॉट्स क्रिएट हो रहे हैं। और वो थॉट्स कुछ नहीं हो रहे हैं बट वो बीज डलते जा रहे हैं। एवरी डे, एवरी मोमेंट, एवरी सेकेंड हम लोग बीज डाल रहे हैं और ये बीज आएंगे हमारे सामने आगे जाकर के। दूसरे बीज कौन से हैं, वर्ड्स जो हम बोलते हैं। कभी कभी हम बोलना चाहते हैं, कभी कभी हम नहीं बोलना चाहते हैं लेकिन बोल देते हैं। वर्ड्स दो तरह के, एक जो हम लोगों को बोलते हैं, मुंह से बोलते हैं, और दूसरे जो हम अपने आप से बोलते रहते हैं अपने मन के अंदर, बहुत खतरनाक होते हैं। बिकॉज वो वाले बोल आप कहीं भी बोल सकते हो, टॉयलेट में बैठ के भी बोल सकते हो, मेट्रो में बैठ के भी, गाड़ी में बैठ के भी बोल सकते हो, गाना सुनते सुनते भी बोल सकते हो, कभी भी बोल सकते हो। तो कंटिन्यूसली वी आर टेलिंग समथिंग टू आवर सेल्फ, इंग्लिश में उसे कहते हैं सेल्फ टॉक। तो ये जो वर्ड्स हम बोलते हैं, वर्ड्स जो जैसे पैसा प्यार की कैंची है, पैसा हाथ की मैल है, पैसा फसाद की जड़ है। तो अगर आप बार बार अपने बच्चे को यह बोल रहे हो कि पैसा फसाद की जड़ है, तो उसके माइंड में आप कौन सा सीड डाल रहे हो कि पैसा फसाद की जड़ है। जब वो बड़ा हो जाएगा, जब वो पैसा कमाने की कोशिश करेगा अपनी लाइफ में, तो वो अंदर से सीड उगेगा कौन सा, पैसा फसाद की जड़ है। तो जैसे ही वो अंदर से आवाज आएगी पैसा फसाद की जड़ है, वो क्या करेगा, जितना पैसा कमाया होगा उसको गंवा देगा, कुछ करेगा अपने आसपास ऐसा कि वो पैसा हाथ से निकल जाएगा। एंड दैट्स व्हाट हैपेंस विद मोस्ट ऑफ अस। इमेजेस, द इमेजेस दैट वी सी, अगेन टू टाइप्स। वन, जो हम अपनी खुली आंखों से देखते हैं, जो हम खुली आंखों से देखते हैं वो वाली इमेजेस, न्यूज़पेपर, टेलीविजन, मैगजीन, बुक्स, आसपास के लोग, जो इमेजेस हम देख रहे हैं वो, और वो इमेजेस जो हम अपने माइंड के अंदर बनाते हैं। कोई एक डिस्कशन हुई और हमने अपने माइंड के अंदर एक पिक्चर क्रिएट कर ली उस चीज की, तो वो इमेजेस भी हमारे जो हैं सीड्स बन जाते हैं। और चौथा, फीलिंग्स। फीलिंग्स, हम कैसा फील कर रहे हैं। इफ यू आर फीलिंग गुड अर्ली इन द मॉर्निंग एंड यू विल फाइंड दैट पूरा दिन आपका अच्छा जाता है। लेकिन अगर सुबह सुबह आपको रात को नींद अच्छी नहीं आई, या सपने खराब आ गए, या मौसम अच्छा नहीं था, या मच्छर काट रहा था, अगर नींद अच्छी नहीं आई तो सुबह आपकी फीलिंग बड़ी अजीब सी, अरे यार क्या आज का दिन बड़ा बेकार है। तो अगर आपने ये वर्ड्स बोला आज का दिन बड़ा बेकार है, तो आपने सीड क्या डाला, आज का दिन बड़ा बेकार है, सीड डाल दिया। आपका दिन कैसा होगा, कैसा उगेगा, बेकार ही उगेगा। तो आप कैसा फील कर रहे हो अपने अंदर, वो फीलिंग्स जो हैं वो आपके सीड्स हैं। सो इफ यू आर फीलिंग, इफ यू आर फीलिंग लाइक ग्रोथ, इफ यू आर फीलिंग हैप्पी, इफ यू आर फीलिंग एंथुजियास्टिक, इफ यू आर फीलिंग बबली, देन द सीड्स दैट यू आर पुटिंग आर पॉजिटिव सीड्स। बट इफ यू आर फीलिंग स्केर्ड, इफ यू आर फीलिंग वरीड, इफ यू आर फीलिंग टेंस, देन द सीड्स दैट यू आर पुटिंग आर ऑफ नेगेटिव।
सो ये हैं चार तरह के सीड्स। तो आज के बाद जब आपको लगे कि मुझे चेक करना है कि मेरी लाइफ में क्या आज चल रहा है, क्यों चल रहा है, आप चेक कर लीजिए ये चार चीजों की वजह से। और आगे हमने अपनी लाइफ को कैसा बनाना है, तो वीडियो में जैसा श्री कृष्ण ने कहा, जिस तरह के थॉट्स हम लगातार सोचते हैं, जो हमारे बिलीफ सिस्टम है, वहां से क्रिएट होते हैं हमारे थॉट्स, थॉट से क्रिएट होते हैं हमारे डिसीजंस, और डिसीजन से क्रिएट होती है हमारी डेस्टिनी। तो अगर आप अपनी डेस्टिनी को बदलना चाहते हैं तो अपने थॉट्स को बदलिए और अपने बिलीफ सिस्टम या अपने माइंडसेट को बदलिए। तो ये है हमारे बीज जो हम डालते हैं। आज की डेट में क्या हो रहा है हर चैनल के ऊपर, टेलीविजन में सुबह से शाम तक, कोरोना का कहर, इतने मर गए महाराष्ट्र में, इतने दिल्ली में, इतने केस वहां, इतने, सुबह टीवी चलता है शाम तक यही न्यूज चल रही है, एक ही चीज को बार बार घुमा घुमा के अलग अलग तरीके से पेश किया जा रहा है। तो कंटिन्यूसली अगर आपके माइंड में ये वर्ड्स जा रहे हैं, कहर, विपदा, फाइनेंशियल ब्रेकडाउन, इकोनॉमी हैज फेल्ड, इट विल टेक 5 years टू रिकवर द इकोनॉमी नाउ, बिजनेसेस हैव गॉन, स्मॉल बिजनेसेस आर डूम्ड, इफ यू आर कंटिन्यूसली लिसनिंग टू दिस, देन व्हाट आर द सीड्स दैट यू आर पुटिंग? नेगेटिव, स्टॉप लिसनिंग टू देम। इफ यू हैव टू लिसन टू देम, देन प्लीज माय हम्बल रिक्वेस्ट, डू वन थिंग, सुबह उठने के 1 घंटे बाद और रात को सोने से 1 घंटा पहले, नो टेलीविजन, नो व्हाट्सएप, नो फेसबुक, नो सोशल मीडिया, नथिंग, ये बंद कर दीजिए। आपकी जिंदगी में बहुत सारी बदलाव आपको दिखने शुरू हो जाएंगे। फिर मैंने आपको एक ऑडियो दी है, आप सबके ईमेल आईडी पे एक मैंने ऑडियो, एक 6 मिनट की ऑडियो का लिंक मैंने आपको भेजा है, जिन जिन ने भी रजिस्टर किया है। तो जिनके पास वो ऑडियो नहीं आई है, डोंट वरी, यू कैन पुट इट इन द चैट बॉक्स, आई विल सेंड इट टू यू अगेन। समटाइम्स हो सकता है स्पैम में चली गई हो, या आपके जो है वो प्रमोशन वाले फोल्डर में चली गई हो, तो यू कैन गो बैक एंड चेक ऑन इन योर इनबॉक्स। आपने एक लिंक मिला है एक ऑडियो का, सोने से पहले 6 to 7 minutes जस्ट लिसन टू दैट ऑडियो एंड स्लीप। दैट ऑडियो इज नथिंग बट पॉजिटिव स्टेटमेंट्स। ये वर्ड्स और थॉट्स क्रिएट करने का एक रास्ता मैंने आपको दिया है, जो आपके पास है वो एक टूल आपके पास पड़ा हुआ है, तो उसको आप यूज कीजिए एवरी डे, लिसन टू इट बिफोर स्लीपिंग कंटिन्यूसली फॉर 40 days, एंड यू विल फाइंड अ शिफ्ट इन योर थॉट प्रोसेस। तो अगर हमें रिजल्ट्स को चेंज करना है तो हमें बिहेवियर चेंज करने हैं, अगर हमें बिहेवियर चेंज करना है तो हमें थिंकिंग चेंज करनी है, और अगर हमें थिंकिंग चेंज करनी है तो हमें रिजल्ट्स क्या हैं, हमारे फ्रूट्स, जो ट्री के ऊपर फ्रूट्स लगे हैं वो हमारे रिजल्ट्स हैं। बिहेवियर क्या है, ये ब्रांचेस, ट्री की ब्रांचेस। थिंकिंग क्या है, तना, उस पेड़ का तना, ट्रंक, और रूट्स क्या है, माइंडसेट। तो ये सारी चीजें जो हैं वो माइंडसेट से निकलती हैं। अगर आपको अपने फ्रूट्स अच्छे नहीं लग रहे हैं, आज आपको लग रहा है कि मेरे पेड़ पे ये अच्छे फल नहीं आ रहे हैं, आपने अगर फल तोड़ दिए, आम निकाल दिए और उसके ऊपर संतरे चिपका दिए फेविक्विक से, और अब आप देख रहे हो वाह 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 अब फ्रूट अच्छे हो गए, यस आई नेवर लाइक्ड मैंगोज, आई लाइक ऑरेंजेस, वेरी नाइस। अगले सीजन में क्या ऑरेंज आएंगे? नहीं, फिर से मैंगो आएंगे। क्यों? क्योंकि रूट्स मैंगो की हैं। सो इफ यू वांट टू चेंज योर रूट्स, इफ यू वांट टू चेंज योर रिजल्ट्स, चेंज योर माइंडसेट, देन थिंकिंग विल चेंज, बिहेवियर विल चेंज, रिजल्ट्स विल चेंज। दिस इज व्हाट इज आल्सो सेड इन दैट क्लिपिंग ऑफ महाभारत। और माइंडसेट, जैसा मैंने आपको कहा, चार तरह का, हेल्थ, रिलेशनशिप, वेल्थ माइंडसेट एंड सेल्फ इमेज माइंडसेट। तो ये जो हमारे माइंड है, जो हमारा कॉन्शियस माइंड एंड सबकॉन्शियस माइंड जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये जो कॉन्शियस माइंड है दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर IQ, इंटेलिजेंस क्वोशेंट, जो हम लॉजिक, एनालिसिस, रीजनिंग, इस तरह के काम जिससे करते हैं, लैंग्वेज, इस तरह के काम जनरली जो हमें स्कूलों में, कॉलेजेस में पढ़ाया जाता है।
और जो हमारा सबकॉन्शियस माइंड है दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इमोशनल क्वोशेंट. नाउ व्हाट इज द रिलेशनशिप ऑफ दिस आईक्यू एंड ईक्यू आई वांट टू शेयर विद यू. एक रिसर्च हुई है उसमें उन्होंने कहा कि जो आपका आईक्यू है दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर 20% ऑफ योर सक्सेस. 80% रिस्पॉन्सिबिलिटी लाइज विद द ईक्यू. इमोशनल क्वोशेंट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर 80% ऑफ योर सक्सेस. एक रिसर्च हुई फोर्ब्स मैगजीन में जो यूएस की बहुत मानी हुई मैगजीन है, रिप्यूटेड मैगजीन है, उसमें ट्रेविस ब्रैडबरी जिन्होंने एक बुक लिखी इमोशनल इंटेलिजेंस 2.0, उन्होंने ये रिसर्च की जो फॉर्च्यून 500 कंपनीज हैं उनके सीईओज के ऊपर, और उन्होंने ये पाया कि 90% ऑफ लीडर्स, टॉप लीडर्स, दे वर हाई इन इमोशनल इंटेलिजेंस एंड ओनली 20% ऑफ द बॉटम परफॉर्मर्स वर गुड इन इमोशनल इंटेलिजेंस. सो इफ यू वॉन्ट टू बी एट द टॉप यू कैन बी poor in emotional intelligence and you can still be at the top, but the chances are only 10%. But if your emotional intelligence is good, then there are 90% chances that you will become a good leader, you will become a good manager. Now, if you are at point A in your life today, and if you want to be at point B, let's call that point as success point, that could be anything. That could be learning Casio, that could be learning cricket, that could be, you know, improving your business, that could be increasing your turnover. That success can be or qualifying 12th exam or IAS exam, anything. Now, if you have to go from A to B, is the passage going to be like this or is it going to be like this? How many of you think it is going to be? If you think it is red, then type R. If you think it is yellow, then type Y. R or Y? What do you think life is going to be? How this passage is going to be? Is it going to be straight or zigzag? Yellow or red? Zigzag. Yellow. Yes, obviously there are going to be ups and downs in life. So far, there have been ups and downs in our life. There were good times and there were bad times. There were happy times. There were sad times. There were successful times. There were failure times. So far, we have gone through this. Now we are passing through another low area, low era, low time where things are not very good. But this will also pass. But the energy, the power that takes you out of this negative environment, of this down time period, that energy is what is your emotional intelligence. It's your emotional quotient that pulls you up. नहीं तो बहुत लोग ऐसे होते हैं वो negative cycle में जाते हैं और फिर वहीं पे फंस के रह जाते हैं, वहां से निकल ही नहीं पाते हैं. And then it is depression and then so many other things. But something that takes you out of that negative cycle is your emotional intelligence or your emotional quotient. So I have another video, but audio is not coming. So let's move on. So there are two type of people. There are people with victim mindset and there are people with winner mindset. Okay, what is the difference? The victim mindset passively accepts fate in life. ये सब किस्मत है जी, देखो जैसे हो रहा है ये तो होना ही था, अब बाकी दुनिया भी तो हमारे साथ ही है ना, हम कौन सा अकेले हैं, जो बाकियों का होगा वो हमारा भी होगा, वो accept कर लेते सब कुछ. Whereas winner mindset वाले लोग क्या करते हैं, they actively create lives that they wish to live. वो उनको जैसी अपनी लाइफ चाहिए वो वैसी क्रिएट करते हैं, वो उसके लिए काम करते हैं. Victim mindset people view problems at beyond their control. यार अब ये कोरोना आ गया, लॉकडाउन हो गया, मैं क्या कर सकता हूं यार, पूरी दुनिया की फैक्ट्रियां बंद है तो हमारी भी बंद है, देखा जाएगा जब खुलेगा तब करेंगे कुछ, मेरे बस में नहीं है ना ये, आई कांट डू एनीथिंग अबाउट कंट्रोल कोरोना, हो गया लॉकडाउन तो हो गया. Whereas a winner mindset person will find ways to solve the problems. They will find different ways how I can solve this problem, how I can find a different route, how I can find a better situation where I can take control of this problem.
विक्टिम माइंडसेट पीपल आर लिमिटेड बाय देयर वीकनेसेस, उनकी जो अपनी कमजोरियां होती हैं उसको पकड़ के बैठे रहते हैं, मैं तो ये नहीं है, हमारे पास तो पैसे नहीं है, मैंने तो पढ़ाई नहीं की, मेरे को तो ये नहीं है, हमारे तो पेरेंट्स ही ऐसे थे, हमारी तो परवरिश ही ऐसे हुई है, हमारी ये, तो हर वीकनेस को पकड़ के बैठे रहेंगे। वेयर एज द विनर माइंड सेट पीपल दे टेक स्टेप्स टू इंप्रूव देमसेल्व्स, उनको पकड़ के बैठते नहीं, वीकनेसेस को चेंज करते हैं, इंप्रूव करते हैं। विक्टिम माइंडसेट पीपल फील इंफीरियर टू पीपल हु आर बेटर एट थिंग्स, तो उनसे जो अच्छे लोग होते हैं उनको देख देख के उनसे झुरते रहते हैं, उनसे जेलेसी करते रहते हैं, उनको गालियां देते रहते हैं, ये तो ऐसे ही है, पता नहीं कैसे करता है, क्या करता है, ऐसे ही, तो उनको बुरा कहने के बजाय जो विनर माइंडसेट के लोग हैं वो उनसे सीखते हैं, उनको देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं और उनसे सीख लेते हैं। हाउ दिस पर्सन इज एबल टू डू दिस, हाउ इज एबल टू मैनेज हिज टाइम सो वेल, आई मस्ट ऑल्सो लर्न दिस, अच्छा भैया आप ये कैसे करते हो, सुबह कितने बजे, और उनसे सीखते हैं। तो जो विनर माइंडसेट वाले लोग हैं उनका काम क्या है, इंप्रूवमेंट, सीखना, क्रिएटिव थिंकिंग, इनोवेटिव थिंकिंग, ये सारे काम आपके जो है ये सबकॉन्शियस माइंड के हैं। सो सीक्रेट नंबर थ्री, मैंने आपको प्रॉमिस किया था तीन सीक्रेट बताऊंगा, सो सीक्रेट नंबर थ्री, वी मस्ट डेवलप अ विनर माइंडसेट। द सक्सेसफुल पीपल ऑलवेज हैव अ विनर माइंडसेट, दे ऑलवेज कैरी अ विनर माइंडसेट, दे आर नॉट वरीड अबाउट व्हाट इज रॉन्ग, दे फाइंड अ वे टू मेक इट करेक्ट। सो इन शॉर्ट वी कैन से दैट वी कैन अचीव एनी गोल in our life, we can solve any problem in our life, we can create a successful and happy life, but like in the market there are always two conditions apply, conditions apply hota na sale aur niche star laga ke likha hota hai conditions apply, to वैसे यहां पे भी दो conditions हैं। क्या conditions हैं? सबसे पहली condition है there has to be a burning desire, there has to be a burning desire to achieve or change something. Now for example aap sab log yahan pe aaye, जैसा मैंने शुरू में कहा कि यू फाउंड दिस टाइम टू कम एंड अटेंड दिस सेशन एंड नाउ यू आर कंटिन्यूइंग फॉर लास्ट वन एंड हाफ आवर्स, यू आर कंटिन्यूसली अटेंडिंग दिस सेशन, देयर इज अ डिजायर टू चेंज समथिंग और टू अचीव समथिंग, सो कांग्रेचुलेशंस टू ऑल ऑफ यू फॉर हैविंग शोन दैट बर्निंग डिजायर इनसाइड टू अचीव समथिंग, एंड देन यू शुड हैव 100% बिलीफ इन योरसेल्फ, आई कैन डू इट, yes I am capable, I am confident, my potential is limitless, all these things are given in the audio file which I have sent to you, so please don't miss that, follow those things for 40 days and you will see a change in your mindset. So what next, can I create a winner mindset, can I change my mindset, agar by chance mera mindset mujhe lag raha hai ki kahin thode bahut kaante hain to kya main unko theek kar sakta hu, कैन आई अवॉइड नेगेटिविटी, सारे चारों तरफ नेगेटिविटी है, हर आदमी इस समय जो है वो पेंडेमिक की बात कर रहा है, हर आदमी इस समय रिसेशन की बात कर रहा है, तो कैन आई अवॉइड दिस नेगेटिविटी, यस देर आर मीन्स एंड देर टूल्स एंड मीन्स ऑफ डूइंग इट, कैन आई गेट रिड ऑफ नेगेटिविटी, अगर बाई चांस कोई नेगेटिविटी अंदर चली गई है, सम नेगेटिविटी हैज गॉन इनसाइड एंड इट इज आई हैव बिकम अ नेगेटिव थिंकर, देन कैन आई चेंज माई नेगेटिविटी, कैन आई गेट रिड ऑफ दोस नेगेटिव थिंक थॉट्स, यस यू कैन। And in next 5 to 7 minutes, I'm going to tell you about a program that I do. But before that, I want to ask you, you have been now, it's 5:30. We have been almost 1 hour, 15 minutes. We have attended this session. Did you ever feel ki ye ded ghanta, ye sawa ghanta jo hai, aapko kahin chubha, kabhi laga aapko ki ye sawa ghanta jo hai, wo aap bore ho gaye, ya aapko ye pass karna mushkil ho rakha tha? Did you feel a pinch of that 1 hour, 15 minutes? Staying here with me? No, thank you. Thank you. Thank you. Did you find a value in that last 1 hour and 15 minutes? आपने सवा घंटा मेरे को सुना, आपको लगा कि आपको आपने सवा घंटे की वैल्यू आपको प्राप्त हुई, यू गॉट द वैल्यू ऑफ योर टाइम दैट यू स्पेंट विद मी, डिड यू फाइंड दैट, प्लीज टाइप येस इफ येस। Great. Thank you. Thank you. Thank you very much. So, from here onwards, if you
think that whatever I said in last 1 hour, 15 minutes is not meant for you, and you are not meant for it, and it's not your cup of tea, then for you, the seminar is finished here. It's over. And you can leave. You can leave your email address in the chat box, and we will send you the audio. Thank you very much for joining. But for those who want to learn more about it, please stay back with me. I will take 5 to 7 minutes about telling you how you can achieve this, how you can really learn tools and techniques to change or create a winner mindset, right? So do I have your permission? Can I share with you the details of the program that I have created? If yes, please type yes. Can I share with you? Thank you. So what do we do now? So I have created a program after learning all from my coaches, some international coaches, some Indian coaches. I have gathered all that knowledge and I have tried to put it together in a program called Mindset Retune Intensive. What this Mindset Retune Intensive program does is that it removes the weeds from our land. जो वो झाड़ियां, झाड़, झंकार, कंटीले झाड़ जो लग गए हैं हमारी लैंड में, उसको रिमूव करता है. और क्या करता है उसकी जगह पे? इट सोज नाइस ब्यूटीफुल प्लांट्स, खूबसूरत पौधे फूलों के हमारे बगीचे में लगाने कैसे हैं, ये इस प्रोग्राम में सिखाया जाता है. और कौन से पौधे वेल्थ के, हैप्पीनेस के, इनोवेटिव थिंकिंग के, रिलेशनशिप्स के, सक्सेस के, हेल्थ के, तो ये पौधे हमने अपने कचरे को निकाल करके कैसे ये खूबसूरत नए पौधे लगाने हैं, ये इस पूरे प्रोग्राम में कवर किया जाता है. और ये जो पूरा प्रोग्राम है इसका नाम है माइंडसेट रिट्यून इंटेंसिव. इट्स एन 11 आवर प्रोग्राम स्प्रेड ओवर 3 डेज, 3 दिन में कवर होता है. तो इट इज हैपनिंग ऑन फ्राइडे, सैटरडे एंड संडे, 7 तारीख को 5 से 8 बजे, 3 घंटे, 8 तारीख को 4 से 8, और 9 तारीख को संडे को 4 से 8 बजे तक. तो ये अगले वीकेंड के ऊपर ये प्रोग्राम मैं कंडक्ट करता हूँ इवनिंग्स में, सो दैट पीपल कैन कंफर्टेबली कम एंड अटेंड दिस प्रोग्राम. जिन लोगों को ये देख करके, कई लोग कहते हैं 4 घंटे बैठना पड़ेगा, तो जैसे आपको आज 1.5 घंटा पता नहीं चला कैसे निकल गया, वैसे आपको बाकी के यू नो 4 घंटे भी पता नहीं चलेगा कैसे निकल जाते हैं. एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम द पीपल टेल मी, सर समझ में नहीं आया कहाँ चला गया टाइम. तो इसके लिए जो आपकी इन्वेस्टमेंट है, आई कॉल इट इन्वेस्टमेंट बिकॉज यू आर ऑल बिजनेस पीपल, यू अंडरस्टैंड दिस इज नॉट द मनी दैट यू, इट्स नॉट एन एक्सपेंडिचर, इट्स एन इन्वेस्टमेंट बिकॉज यू आर गोइंग टू गेट अ रिटर्न आउट ऑफ इट, एंड दैट रिटर्न इज अ लाइफ टाइम रिटर्न दैट यू आर गोइंग टू गेट. बट इट्स नॉट जस्ट दिस प्रोग्राम, वॉट एल्स डू यू गेट अलॉन्ग विद दिस प्रोग्राम इज अ 14 डेज हैबिट फॉर्मेशन प्रोग्राम विच इज अ व्हाट्सएप बेस्ड प्रोग्राम. For 14 days, every day I will send you instructions, exercises, and videos and audios on WhatsApp in a group, which is valued at 1500 rupees. But when you enroll for this program, this comes complimentary to you. So in these 14 days, you can call me up, you can ask me any question, and I will ask you whether you are implementing those exercises properly or not. Because these 11 hours, I will be teaching you a lot of exercises, a lot of practical tools which you have to apply. So in these 14 days, I will be checking whether you are applying them correctly or not. And if you are not, then I will correct it. Then what you get is a 45 minutes one-to-one coaching, personal coaching session, which is again valued at 1500 rupees. But with this program, you get it as complimentary. And you also get a complimentary membership to my Facebook exclusive group, where you will have a lot of people who would have gone through these programs. You can learn from their experiences and you can coach some of the youngsters who are there also. So all this package, which is costing about 8,000 rupees, you get it not for 8,000 rupees, but only for 5,000 rupees. But for people who are attending this seminar, so between me and between Power to SME, thanks to Power to SME, they wanted to take this program to many, many more people. So they have been very kind enough to subsidize this program further. And all those people who are attending this program right now, if you enroll,
on their behalf, I am going to give you a very, very special offer. And but of course, because finances are involved and I cannot have a big batch size, there's one-to-one involved. So the limited number of seats are available. And for those first 20 people who will enroll for this particular course, the value of this course, the investment for this course through Power2SME, thanks to Power2SME, people who are attending this workshop conducted by Power2SME, only for those people, first 20 people, the fee for this workshop has been kept at 2,500 rupees. So this fee, I'm now going to put up a registration link in the chat box. So please go to the link, and first 20 people, it's an automated link. The moment this 20 numbers are over, then it will switch over to the payment will switch over to 5,000 rupees. So only for the first 20 people, the fee, the investment for this course is 2,500 rupees as our collaboration with Power2SME. So all of you who are interested can go to the link and register yourself. And if you have any questions about the program, you can ping me on this number. If you have not received the audio, you can ask me. I can send it to you again. You can join my Facebook page where I keep giving you updates and all. And if you have any issues, any problems about the program that I discussed with you, you are most welcome to ask me any questions in the chat box. Yeah, this is an online program. Of course, this is an online program happening only in the evenings. So the payment link has been put up in the chat box. Can we have once again? Can I request my team to put up the registration link once again? Yeah, so there it is. My team members have put it up in the chat box. So all of you can go there. It's an online program, and you know, nowhere it happens that that a trainer is available to you for 14 days answering your questions. The program is Tarunji. The program is on Friday from 5 to 8, and on Saturday and Sunday 4 to 8 on both the days. So 11 ghante ka program hai. Shukravar ko 5 se 8 3 ghante. और शनिवार और इतवार को 4 बजे से 8 बजे तक. अच्छा, ब्यूटी इस प्रोग्राम की ये है कि ये प्रोग्राम, अगर जैसे लॉकडाउन खुल गया और ये प्रोग्राम मैं किसी बैंक्वेट में कर रहा हूँ, तो इसकी फीस कम से कम 7,500 रुपया होती है. ऑफ कोर्स उसमें मैं आपको अच्छा खाना भी देता हूँ, समोसे कचौरी और वो सब मिलता है. बट द फैक्ट इज कि आप 7,500 रुपये खर्च करके सिर्फ एक आदमी आ सकते हैं. यहाँ पे ब्यूटी ये है कि यू कैन अटेंड दिस प्रोग्राम विद योर business partner, you can attend it with your wife, you can attend it with your children if they are above 13 years of age, you can attend it with your parents. तो आप 3-4-5 लोग बैठ करके ये program attend कर सकते हैं, तो सबको बराबर फायदा होगा. क्योंकि जैसा कि मैंने कहा, ये सिर्फ business को help नहीं करेगा, ये overall mindset पे help करेगा. तो बच्चों के लिए education का mindset, जो आपके लेडीज हैं घर में, अगर वो जॉब कर रहे हैं तो उनके जॉब के प्रति उनका जो माइंडसेट है, जो घर में वो काम कर रहे हैं उसके प्रति जो उनका जो इस समय स्ट्रेस का टाइम चल रहा है उसके लिए, तो हेल्थ का माइंडसेट है आपका, रिलेशनशिप्स के प्रति माइंडसेट है, तो इट इज गोइंग टू हेल्प एवरीबडी इन द फैमिली. सो ऑल ऑफ यू कैन अटेंड दिस प्रोग्राम टुगेदर. So there is no restriction that only one person has to attend it. And even if you have missed some portions of the program, the 14 days are there. I cover it up during the 14 days of WhatsApp program. Yes. Any other questions? I had a few questions in the was it in the chat box? Okay. Mr. Vogel, I believe all the questions that came up during the discussion. Okay, great. Thank you. It was difficult for me to go through the whole thing. Yes. So all the questions have been answered which came up during the session. Okay. I thank all the participants for taking out their time and attending this insightful session by Mr. Vogel. And I hope the knowledge that was transferred, the pointers that were highlighted, it helped you
in dealing your stress, your emotional question in a better manner. And do subscribe to our daily newsletter, SME Khabar. The subscription link is also available on chat along with the link that was given by Mr. Bhogal for the program that he just mentioned. So, and please give your feedback about the program so that if you found it interesting, if you found it good, valuable, please type it in the chat box so that we can have more such programs, for more audience. Am I right, Zumair? Yeah, very much. We will highly appreciate the feedback provided by you towards this program. It will help us in keeping up our material, our topics, and future webinars up to your expectations. And with these words, I thank our speaker for today, Mr. Bhogal, all the participants. We have with us among participants, Ms. Sudha Sareen, Senior Vice President, Power to SME. We have Dr. H.P. Kumar, who is a former CMD NSIC, as well as a Director of External Affairs at Power to SME. And I thank all of you and have a very nice evening. Bye. Thank you. Thank you. Thank you, Jayant ji. Thank you, Vivek ji. Thank you very much.